हेलो फ्रेंड, नमस्कार। यदि आपको बहुत बार बार सर्दी जुकाम होता है और बहुत ज़्यादा छींकें आती हैं और आप छींकते छींकते परेशान हो गए हैं और आपका सर्दी जुकाम ठीक होने का नाम नहीं ले रहा है, तो किसी रजिस्टर्ड होम्योपैथिक चिकित्सक के परामर्श के अनुसार आपको सैंगुनेरिया कैंडेंसिस का प्रयोग करना चाहिए। जय हिंद, जय भारत। और हाँ, यदि आपके हथेली और पैर के तलवे में जलन बहुत होता है, बर्निंग सेंसेशन होता है, तो ऐसे कंडीशंस में भी सैंगुनेरिया बहुत अच्छा काम करती है। जय हिंद, जय भारत, जय होम्योपैथी।